हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल हॉट व्हील्स बाइसाइकिल वर्कशॉप। और आज हमारे पास साइकिल है जो है हाइब्रिड साइकिल है, फैंटम ब्रांड का साइकिल है। हमारे कस्टमर है राजू जी और मैं उनका नंबर शेयर कर दूंगा। आपको किसी को रिव्यू चाहिए कि कैसी सर्विस हुई है तो आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हो। इसमें हम फुल कंप्लीट सर्विस है जिसमें कि हब्स ग्रीजिंग, फोक ग्रीजिंग, क्लीनिंग, वॉशिंग, ल्यूबिंग और ये सारा कुछ करेंगे और इवन पॉलिशिंग। साइकिल के हब्स के अंदर जो ग्रीज होता है वो ब्लैक होना शुरू हो जाता है बाय द टाइम यूज़ होने के बाद। ठीक है, उसकी एक लाइफ होती है, उसकी विस्कोसिटी कम हो जाती है, हमें उसको अच्छे से ल्यूब करना पड़ता है बाय द टाइम, और इसी को कहते हैं सर्विस। गियर वाली बाइसाइकिल होती हैं, ये बहुत ही सेंसिटिव बाइसाइकिल्स होती हैं। इन्हें चलाने का भी एक तरीका होता है। इन नेक्स्ट वीडियो आई विल शेयर दैट वे ऑल्सो कि आपको गियर शिफ्टिंग कैसे करना चाहिए। और बाकी तो ज़्यादातर लोगों का परसेप्शन ये है कि शायद जो गियर वाली बाइसाइकिल होती है बहुत जल्दी ख़राब होती हैं। ये बात सही भी है, बट अगर आप उसे अच्छे ढंग से चलाते हो तो वो नहीं ख़राब होती हैं। और हाँ, सर्विस ज़रूरी है। सो आज का वीडियो हमारा सर्विस का है। सो मैं अभी आपको बाइक कंडीशन दिखा देता हूँ। थैंक यू सो मच। और आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा बिकॉज आपकी सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं हूँ। सो थैंक यू सो मच।